Ah, just quickly tell us So this where is you are from and I'm Shivani Barve from Mission Arthritis India. okay, they're basically working on arthritis related issues. Hello, That's Shivani. it. She's from Hello. Pune. Yeah, I'm from Pune and we have a patient support group for arthritis. Thank you for joining. राहुल जी, आप कहाँ से हो? Yes, I am representing Tuberous Sclerosis Alliance. It's a rare disease, and I am based out of Hyderabad. We are a patient and a caregiver support group. Thanks for joining. Vikas ji, can you please put on your video if we would like to just say hello to you. मैं 2 मिनट में कर रहा हूँ, मेरी भतीजी आ रही है, मुझे थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है ये। 2 मिनट में ठीक है करूँगा। कोई बात नहीं कोई बात नहीं. आप आए, थैंक यू फॉर बीइंग विद अस. नहीं, मैं हमेशा आपके साथ, मैं हमेशा शरण आप लोगों के जी, साथ हूँ। थैंक यू सर, वी नीड पीपल लाइक यू. शरयू जी, आर यू ऑन वीडियो, कैन यू बी ऑन वीडियो फॉर अ मिनट. यस, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी. जरूर आई एम शरयू बहन एंड फ्रॉम मिशन आर्थराइटिस इंडिया. एट द मोमेंट आई एम स्पीकिंग फ्रॉम पुणे, महाराष्ट्र. Sharayu ji has been one of the oldest founders of support groups in India. She's been working for 20 years now. Yes, yes. Mission Arthritis India is actually formed in 2000. We are working for the last 20 years. It is a patient support group formed by patients and for the patients. We all are aware that arthritis is a very, very depressing disease, which is very difficult to tackle with. So often we go in depression. So we all the patients have come together just to support each other. And we have formed our group also. For the last 20 years, we are having different activities. Mainly our activity is awareness meetings. At the same time, we are conducting camps also, medical camps also. We celebrate World Arthritis Day around 12th of October. At the same time, in March, for the last 4 years, we are conducting national convention of 2 days. Patients from all over India and some doctors also, they come and attend this function. Sharayutai, can we take the details later? I'm sorry, but we need to quickly start the event. So we will have more time for discussion in a little while. So can we quickly have the people who have not said anything about where they are from? I can see one name named NW and one Shri on my screen. If there's anyone else, just a quick introduction of which group you are from. Yeah, hello all. I'm Shri Harsha. I'm from IPASA, that is Prader-Willi syndrome. So good to connect with you all. Thanks, Prasanna sir. Thanks for being with us this morning. Thank you. Anyone else? I think NW, who's that? Can we please identify the person behind NW? This is Neetu Vadhva. Neetu is NW. Okay, fine. Thank you, Neetu, for being here. Lalit ji, you are from ORDI. So would you want to say hello or shall we move on to anyone who has not said hello yet? And then, of course, I will introduce the team that is today taking this Vikas meeting ji, forward. Sorry, Vikas ji is left out. विकास जी, जी विकास जी बोलिए. वी कीप ऑन सीइंग योर वेरियस इवेंट्स ऑन द पीएजी ग्रुप, सो इट्स नाइस टू सी यू.
बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस मीटिंग का आज ऑर्गेनाइज किया इस बात को, और मुझे खुशी है कि जो एडवोकेसी कमेटी है वो निश्चित रूप से हम सब लोगों की जो कॉमन समस्याएं हैं उनको आगे लेके जाएगी, न केवल गवर्नमेंट की तरफ बल्कि पॉलिसी मेकर की तरफ भी। तो मैं अपना परिचय दूं पहले, सबसे पहले जो मुझे नहीं जानते हैं। हाँ, आवाज आ रही है मेरी? हाँ जी बिल्कुल विकास जी। हाँ तो मैं क्या अपना परिचय दूं सबसे पहले जो मुझे नहीं जानते हैं? हाँ जी, तो जरा संक्षिप्त में दीजिएगा क्योंकि अभी हम प्रोग्राम भी शुरू करेंगे, फिर बाद में डिस्कशन के लिए ज्यादा टाइम होगा अपने पास। नहीं बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल नहीं तो आप प्लीज प्रोग्राम को कंटिन्यू करिए पहले आप प्लीज। नहीं नहीं आप एटलीस्ट टेल अस वेयर यू आर फ्रॉम, और आप बहुत सालों से ये काम कर रहे हैं, सो हमें आपका परिचय दीजिए प्लीज। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए जैसा आप सब लोग जानते हैं कि मेरा नाम विकास भाटिया है और मैं जयपुर से बिलोंग करता हूं, और हमारा जो पेरेंट सपोर्ट ग्रुप है वो है मेटाबॉलिक एरर एंड रेयर डिजीज ऑनेशन, जो बेसिकली इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म डिजीज की अवेयरनेस और एडवोकेसी के लिए काम करता है। और पिछले 12 वर्षों से मैं इस फील्ड में काम कर रहा हूं, और 10 वर्षों से प्रसन्ना जी को जानता हूं, और 8 सालों से समीर जी को जानता हूं। और निश्चित रूप से हम लोग रेयर डिजीज पॉलिसी या जो हमारी समस्याएं हैं, हमारी अवेयरनेस है, एडवोकेसी है, मेडिसिन है, उन सबके लिए कोशिश कर रहे हैं कि वो इजीली पेरेंट्स को अवेलेबल हो, न्यूरल स्क्रीनिंग जो ट्रीटेबल डिसऑर्डर्स के लिए हो वो यूनिवर्सल हो। तो मुझे सिर्फ एक छोटी सी बात कहकर अपनी बात खत्म कर रहा हूँ कि 12 वर्षों से हमारे प्रयासों से 8 स्टेट में न्यूमन स्क्रीनिंग जो है वो कंपल्सरी हो चुकी है। वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशंस, दैट्स अ ग्रेट अचीवमेंट। सो हैज एवरीबडी हैड अ चांस टू एटलीस्ट से हेलो एक्सेप्ट द एडवोकेसी कमिटी मेंबर्स हुम आई विल इंट्रोड्यूस इन अ फ्यू मिनट्स। सो समीर जी, शैल वी गो स्टार्ट द प्रोग्राम? या आई थिंक सो। Yeah, okay. So, very warm welcome to all of you this morning. I am Kirtida Oza. I am from Sjogren's India. And on behalf of the advocacy committee, which has been set up by ORDI, I'd like to extend a very, very warm welcome to all of you to this very first event that we are facilitating. All of us have various levels of understanding about this issue of disability, kinds of disabilities, what do we do, is there a provision in the disability certificate that people and patients that we deal with can benefit from these disability act. So we have a lot of questions. All of us are at probably different stages of understanding. So we thought we would initiate a discussion. We would provide a platform where people can get together, talk about these issues. And together we probably will be able to forge a path ahead where we can take these issues to the government and hopefully be able to benefit our communities. So with that purpose, today we are just initiating the process. We have 3 members of the advocacy committee who will share their experience in what the RP, at least basic information about the RPWD Act, the UDID card, what are the challenges, what are the processes, and what we could do together. So without taking too much of your time, I'll just quickly introduce the group. Vaishali ji, Vaishali Pai, is the founder of Tamaha Trust. She's an occupational therapist by profession. And she has for many years been working with children and even toddlers or infants and helping them, especially those with severe disabilities. So she has a lot of experience in this area, and we're very glad that she's going to help us decode the the RPWD Act. So that is Vaishali ji. Samir ji happens to be
the chairperson of the advocacy committee also, and he's also the chairperson of Rett syndrome. So he's been working in the area of rare diseases for quite some time now. Is very keen on advocacy issues, and he will help us through this whole process. He'll talk about the disability certificate and several other issues. Anand Shah is based in Bombay, if I'm correct. Correct. He has been working in the areas of muscular dystrophy. And he has had quite a lot of experience in actually going to hospitals, trying to get the certificates. So he will tell us more about the challenges, the process, and what he has encountered when trying to get this disability certificate. Sarika ji is, I think, I don't know how to describe you. Are you, do you describe yourself as a social worker? Or she kind of helps parents and the hospitals to work together, and she's specializing in helping children with IEM, if I am correct. And they one of the greatest things that she did during the lockdown was to try and ensure that special food was delivered to children, because they cannot survive unless that kind of food is available to them. So we have all these stalwarts here from the rare diseases community. We have Aruba also here. Aruba is a mental health therapist, and she has been involved, and many of us know her also. So if I'm missing out on anyone, please excuse me. But with that, I think let's move on, and I'll hand over the platform to Vaishali ji. Can you please take over? Sarika ji will be conducting a few questions or polls in between. So while there will be three presentations, we will then open up the floor for discussion. Please feel free to ask your questions or share your experiences after the presentations. Thank you very much, Vaishali ji. Please take over. Thank you, Didaji. Namaste. Good morning to everybody. And welcome to our first session today. We hope we're going to be able to do a lot many more collectively like this. So let me now decipher the share and share content is what you had told me to share, right? Wow, you've got it. Yeah, so now I'm going to figure out how to share the content. Isn't that what you told me to do? Share my content? Well, we can see your screen, but now we'll need to share the content. There it is. Is that, yeah, you're getting it, right? Okay, okay. Yeah, but you'll probably have to start the slideshow. You're on the last slide. I'll just quickly. Right, yeah. So thank you very much for staying through my issues about presentation. I just very briefly and very quickly wanted to give an overview about the RPWD Act. The background to this act is also equally important. I felt the first PWD Act, the Persons with Disability Act, was the Central Act of 49, which was 2000. The original was in 1995. And that contained the very basic minimum, that there were only four conditions which were mentioned. There was not a very clear-cut understanding about what these conditions represented. And there were no diagnoses as such. So there was just a very basic cerebral palsy, which included anything with motor developmental disability or
There was mental retardation, which included anything with intellectual impairment. So there was autism. There was a mixed this thing. So through 95 to 2016, there was a lot of advocacy work that happened. And apart from that, there was one very, very important thing that happened is the UN RPD. That is a UN convention for the RPWD, which happened in 2006, was responsible mainly for us being able to put the 2016 Act together. Okay. So India was a signatory to this convention, the UN convention on people with disability act, and it was ratified in 2007. Now all of us know that there were those Millennium Development Goals. Then there was the SDGs, that the Sustainable Development Goals. Now, the beginning of sustainability, we ratified all of this in 2007. We have till 2030 to ensure that everything that India does is according to what is in the paper of the UN Charter. That is the basis of the RPWD Act. The problem. Sorry to interrupt. Yes. Sorry to interrupt, Vishaliji. I just wanted to know from everybody, English, theek hai, ya Hindi English mix karke bole. I'm just sorry. Sorry to interrupt. Zarur karungi, Sameer ji, main try zarur karungi. But I think there may be some who don't understand English as much, or you know, just to make it convenient so that everybody is able to understand. Let's mix it in Hindi and English both. Sure. Okay. हाँ नहीं कोई बात नहीं डिफिकल्टी इतनी है कि ये क्योंकि ये सारी डॉक्यूमेंटेशन एटसेट्रा एटसेट्रा उनका हिंदी ट्रांसलेशन नहीं आ रहा है मुझे तो दैट इज द ओनली रीजन एनीवे वी नीड नॉट डू इट अ लिटरल ट्रांसलेशन बट एटलीस्ट यू नो इट्स अ डिस्कशन सो वी आर जस्ट डूइंग डिस्कसिंग ठीक है तो एक बात जानना जरूरी है कि स्टेट हेल्थ इज अ स्टेट सब्जेक्ट मतलब स्टेट गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है डिसेबिलिटी इज अनडिफाइंड मतलब अगेन इट इज अ स्टेट सब्जेक्ट स्टेट ने करना है तो जो ये हमारी 2016 की सेंट्रल एक्ट वाली जो आरपीडब्ल्यूडी एक्ट जो कह रहे हैं वो जो आ गई है वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाई है लेकिन the states have to implement it so the central government can't implement it so what happens is ki sare rajyon ne apni taraf se vote present karni hai and then lagu karni hai so many a times there can be a miss between these two things so ye baat hame zaruri janna zaruri hai little bit of that convention jo convention ke bare mein main bata rahi thi na UN convention ke bare mein so one of the most important parts over there is full and effective participation and inclusion in society ye jo hamari SDGs jo hai na 2030 ki SDGs wahan pe disability ke liye alag si jagah nahi hai kyunki UN kehna hai ki disability should not be excluded disability is an inclusive subject so jo that is why effective participation and full inclusion in society is very important iska matlab ye ho sakta hai ki we have all the right to be able to demand what we want from the UNCRPD as well as the RPWD Act. The Sameer ji and Sameer ji will talk more about it, but ek hi baat bataungi ki high support, ye jo high support jo bataya gaya hai RPWD Act mein, that is basically intensive support. And agar aap dekhe, to even these 21 conditions jo dikhai dekhi jayegi RPWD Act mein,
all of them are not diagnosis. Some of them are diagnosis. Jaise ki hemophilia is a diagnosis, thalassemia is a diagnosis, sickle cell anemia is a diagnosis. But there are some conditions which are mentioned as description. For example, jaise ki multiple disability, multiple neurological disability, high intensive support. Now, in shabdon ka definition or explanation janna bahut zaruri hoga. So, as I was talking about the SDGs of 2030, no child left behind, no person left behind, and QOL, matlab quality of life focus hai. So, this whole thing is included in your RPWD Act. And when we see advocacy and we're talking, especially in cases of rare disease, hum log jo kar rahe hai na, ke hume RPWD, rare disease policy chahiye. One of the things is to understand ke RPWD Act mein kya likha hai, kya diya gaya hai, aur uska istemal karke, how do we use that in order to make our demands more scientific in basis. How do we give proof or support to our demands? So these SDGs, understanding these SDGs according to me is very important. Other couple of things to remember is the National Trust, okay, of 1999, Mental Health Act of 2007. Now these are all acts which have been coming out. There is also RCI, that is Rehabilitation Council of India. So we have to understand ki har ek organization ka, jaise ki National Trust ho ya RCI ho, inka matlab kya ho sakta hai hamare liye? What can we make use? How do we make use of it? What are the currently available benefits? RCI registered as a society in 1986 and Act came in 1992. Proposed amendments. Abhi, last year se proposed amendments aa rahi hai RCI mein. The second one is the University of Disability Education. Aapne sabne padha hoga ki the government is planning to set up one common university for disability education and studies in Assam. Unfortunately, kya ho raha hai yahan pe ki RCI aur University of Disability Education mein kya farak hoga? Ye unfortunately clear nahi hai abhi ke liye. Most important thing, now we are coming to the disability certificate as well as the UDID. So initially kya tha ke hamare paas disability certificate tha. And this disability certificate was based on the 1995 Act. Jahan pe, jaise ki maine bataya ki jahan pe bahut the definitions were not very crisp. Definitions clear cut nahi thi. Bahut mein vivad ho sake aisi jankari thi. So, and there were only four conditions. This again was not a scientifically processed certificate. Agar matlab ke jo competent authority hai, medical authority in the state, who was supposed to give the disability certificate, did not have a clear cut agenda ke agar itna itna hai to itni disability hai. It was a very generalized marking. Now from there we have come to this unique ID, Unique Disability ID, that is the UDID. Those who have, again, we will be talking more about it, so I don't want to talk about it in detail. The only thing I want to speak about is that yahan pe abhi farak kya hai ki aap hospital mein jao, competent authority aapko check karengi, lekin abhi difference itna hi hai ki unke paas abhi medical charts rahengi. Un medical charts mein dekh कि उन्होंने परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी दिखानी है. सो द इनिशियल पार्ट जैसे था कि कुछ भी हो सकता है, कितनी भी डिसेबिलिटी हो सकती है. यहाँ पे अभी उन्हें वो दे कांट प्ले अराउंड विद द परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी. ऑफ कोर्स वेयर देयर इज अ रूल एंड अ लॉ देयर आर लूपहोल्स.
So there is always going to be one odd person who is going to be, you know, challenging this whole thing, challenging the system. हमें बस ये याद रखना है कि there are these provisions which are there now and these provisions are legal for us. So how to use the currently available benefits? मैंने high support के बारे में तो बता ही दिया था और दूसरी बात है कि complaint gets disposed of within 60 days. So अगर आपको लगे कि आपको जो दिया गया हुआ certificate है or whatever your this thing is, if it gets dismissed, then you have the chance to go and let's say talk to the disability commissioner. Now, every state ka ek disability commissioner hota hai, commissioner for the people of persons with disability, and that commissioner is allowed to hold court. So, iska matlab hai ki aap ek jaiz chitti likho, aap letter likho, and give it to this office, and the commissioner, the state commissioner, will have to act upon it and can hold court. Now, this can be anywhere within the state. And I believe that, you know, we need to make use of this. The guardianship is now quite well defined. Ki kaise guardianship ki ja sakti hai, kin logon ke liye you can authorize another person for guardianship, and what are the supports that one can get. The guardian can get supports and the person can get support. So these are some of the important things which are currently available to us. This is bahut sankshipt bata rahi hu because it's a huge document. The RPWD Act itself, the Central RPWD Act, is about 35 pages. And state, हमारी जो कर्नाटका स्टेट की RPWD Act है, that is about 45 pages. It will be very difficult to go through the whole thing. But these are some of the important things that are necessary to keep in mind. So thank you very much. I hope I have stuck, my timing is right. Okay, I've finished in 5 minutes. And back to you, Kiti Daji. Do we take the questions now or later on? I think let's take it later. Sure. Okay. Kitida, I think you've gone mute. Kitida, yeah. Yeah, we'll take the questions later. Samirji, I think you can continue and let's finish the presentations and then take all the questions. Before I get on to the presentation, I think it's very important to understand what are we trying to do. हम लोग का ये meeting करने का मकसद क्या है? What are we? Yes, Vaishali ji has been very, very kind to go through this entire act and give us a total, I would say, a brief about this act. But हम लोग चाहते क्या हैं? हम लोग का उद्देश्य क्या है इस meeting का करने का और ये सब चीजें आपको बताने का? और आई थिंक दैट इज वेयर द होल क्रक्स इज. हम लोग ये एडवोकेसी ग्रुप ने काफी डिस्कशन किया, काफी कुछ हम लोग आपस में बातचीत करते रहते कि हमको एज एन एडवोकेसी ग्रुप हम लोग अपना एजेंडा क्या ले, क्या काम हम लोग को आगे बढ़ाना है, किस तरह से आगे हमने हमारा जो एक कॉमन प्लेटफॉर्म है, एक कॉमन रिक्वायरमेंट या कॉमन नीड आप कह लीजिए, उसको हम कैसे फुलफिल करें और उसको कैसे हम अपने सारे ग्रुप के मेंबर्स को बता सके ताकि वो आगे अपने रिस्पेक्टिव ग्रुप्स में उसको सबको शेयर कर सके और उसका बेनिफिट ले सके. तो एक चीज जो हमने देखी कि हम लोगों में से बहुतों को तो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जो है, या मैं डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट की भी बात बाद में करूं, पहले हम लोग ये देखते हैं कि हम लोगों को बहुत सारों को बहुत से बेनिफिट्स हैं जो हमको गवर्नमेंट की तरफ से मिलते हैं, लेकिन क्योंकि हमारे पास एक कोई सर्टिफिकेशन नहीं है या हमारे पास कोई ऐसा क्लासिफिकेशन अभी गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है, तो जिसकी वजह से हमको ये बेनिफिट्स नहीं मिल सक रहे हैं, चाहे वो विजिबल डिसेबिलिटी हो या इनविजिबल डिसेबिलिटी. इनविजिबल का मतलब है कि वो जो पर्सन है वो अफेक्टेड है लेकिन वो दिखता नहीं है. वो उसको एक आदमी जो फर्ज करिए एक व्हील चेयर के ऊपर है तो उसकी डिसेबिलिटी विजिबल है, लेकिन एक जो है जिसका अंदर से उसको कोई प्रॉब्लम आ रही है लेकिन वो बाहर से देखने में उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसका कोई डेफिनेशन कहीं पर
है ही नहीं, उसको कोई सपोर्ट या कोई गवर्नमेंट की तरफ से कुछ भी नहीं मिल रहा। तो हम लोग ने ये सोचा कि क्यों ना हम ऐसा करें कि हम लोग कोशिश करके जितने भी हमारे रेयर डिजीज के पेरेंट ग्रुप्स हैं उनके साथ मिलकर हम लोग कोशिश कर ये डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट सबको दिला सके, ताकि आगे की जो रिक्वायरमेंट्स होंगी जैसे कोई इंश्योरेंस होगी, आनंद भाई आपको उसके बारे में और डिटेल्स में बताएंगे कि हमको डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट से क्या एडवांटेजेस आ सकते हैं, ताकि वो एडवांटेजेस हम गवर्नमेंट की स्कीम से ले सके। अब प्रॉब्लम ये है कि अगर हम ये शुरुआत में, अब हमारे पास दो चॉइस थी, एक तो ये थी कि हम सीधा गवर्नमेंट के साथ जाकर उनको बोले कि ये डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आप रेयर डिजीज के लिए हमको उपलब्ध कराएं। अब ये ऑलरेडी हम लोग देख रहे हैं एक रेयर डिजीज पॉलिसी के लिए तो कितने सालों से ये लोग बातें कर रहे हैं और अभी तक से उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सके हैं और उसको अभी तक से नोटिफाई इन्होंने नहीं करा है। तो अगर एक और चेंज के लिए हम लोग शुरू करते हैं तो वो कितने साल लगेंगे उसका किसी को भी कहना बहुत मुश्किल है। तो हमने ये सोचा कि क्यों ना हम लोग का जो एग्जिस्टिंग, जो गवर्नमेंट का एग्जिस्टिंग लॉज और एक्ट्स हैं, क्यों ना हम अपने आप को उसी का एडवांटेज, उसी के अंडरस्टैंडिंग, एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग लेकर उसी में हम लोग काम करें, ताकि हम लोग उसका एडवांटेज ले सके। और उसी के लिए आज वैशाली जी ने हमको RPWD एक्ट के बारे में बताया, क्योंकि ये एक बेसिक एक्ट बन गया है आज की डेट में डिसेबिलिटी सेक्टर के लिए, जिसके ऊपर सारी गवर्नमेंट के जो जितने भी लॉज और जितने भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारे इस एक्ट के थ्रू फुलफिल हो रहे हैं। तो हमने हमारी ये कोशिश है कि हम अपने आप को, जितने भी रेयर डिजीज के ग्रुप्स हैं, हम लोग कोशिश करें कि किस तरह से हम अपने आप को डिसेबिलिटी के लिए डिफाइन कर सकें और उसके लिए हम एक आगे सर्टिफिकेशन ले सकें, जिसके साथ हम आगे चलकर और बेनिफिट्स गवर्नमेंट की तरफ से अवेल कर सकेंगे, अपने राइट्स को एक्सर्ट कर सकेंगे। तो दैट इज द पर्पस ऑफ डूइंग दिस मीटिंग, दैट इज व्हाट वी वांट टू अचीव एट द एंड ऑफ दिस एंटायर डिस्कशन, कि हम लोग कैसे इसको आगे लेके चले। अब विद द बेसिक आई विल जस्ट शेयर अ स्मॉल प्रेजेंटेशन, नॉट अ प्रेजेंटेशन, इट्स अ डिस्कशन where we are talking about to say what is disability. Vishali ji ne iske bare mein humko bataya, but I'm just trying to go through it to be a little more elaborate ke hum log kis cheez ke bare mein ab baat kar rahe hain. Aur ek jo bahut achhi cheez is act mein hua hai, inhone ab disability ko bahut clearly define kara hai. और इसमें मेरे समझ से, जो मुझे अभी समझ आता है इनकी डेफिनेशन से, इससे हमको बहुत एडवांटेज मिल सकता है, क्योंकि अब इन्होंने काफी सारी चीजों को फिजिकल, मेंटल, इंटेलेक्चुअल, सेंसरी इंपेयरमेंट, तो ये आप देखें कि दिस इज नॉट रिलेटेड ओनली टू फिजिकल डिसेबिलिटी, दिस इज ऑल्सो टॉकिंग अबाउट इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, इट्स ऑल्सो टॉकिंग अबाउट सेंसरी इंपेयरमेंट। सो देर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच आर नाउ गॉट कवर्ड अंडर what is disability. So they have defined it very clearly to say this is disability and these are the things which are getting defined to say if you fall into any of these categories or problems, then you could be given a disability certificate. And it has also made it very important to identify and say that all these are going to be an hindrance to for a person to participate in society equally. So they are talking about equality. They are not saying that the person with disability is going to be a different category altogether and he will not be able to, he or she will not be able to get the integration into the society. So ye bahut important qualification ya definition hai jo inhone ab disability ko define karke include kiya hai. Jaise ki Vishali ji ne bataya, just interject for a minute. If people have questions, they can start putting them on the chat. So we can take them later, but this is just in case. Yeah. Okay, yeah. Please continue. So, as Vishali ji also mentioned that earlier on in the Disability Act, there were only four conditions which were identified for to qualify to get a disability certificate, but ab inki list jo hai wo kafi expand ho gayi hai.
लेकिन जिसके अंदर इन्होंने 21 conditions को define करके कहा है कि ये इनको अगर आप ऐसे में किसी को भी अगर आपको लगता है कि ये problems आपको आ रही है तो आप disability certificate के लिए apply कर सकते हैं. But what is very important is to read these classifications along with the definition. और हम लोग उसी चीज को आगे that is what we are trying to pursue or that is what we are trying to achieve through this entire exercise. क्योंकि अगर हम जैसे और इनको intellectual disability को उन्होंने define किया है तो it's very clearly defined what is intellectual disability, what is learning disability. If you're talking about ASD, how do you classify a person to be falling into a category of ASD? So what is important and what is very, very relevant to all of us is the definitions have been given here. What are we talking about? What is the disability that we are facing with the individual? And similarly, there are these mental behavior conditions, disability caused due to chronic neurological conditions. They have again defined these to say what are these, what could be these conditions. And of course, they have finally, they also talk about multiple disabilities, which is more than one, which any of the person may be suffering from these specified classifications. They have made it very easy and simple now. The government has come out with this Swabalambam card, which is it's a unique identification for persons with disability. It's called the UDID card. And it's very, very simple in terms of applying for it, because all that you need to do is ये इनका website का link है जिसके ऊपर अगर आप click करें तो आपको पूरा का पूरा form सामने आ जाता है. इसके लिए जो documents आपको चाहिए, क्योंकि ये सारा जो submission है ये online हो रहा है, तो इन सब documents का आपको scan copy चाहिए होगा, जैसे कि आपको आधार कार्ड हो या आपके पास पैन कार्ड हो, राशन कार्ड से भी चल जाएगा. अगर आपका कोई पहले डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बना हुआ है तो उसका भी स्कैन कॉपी, प्लस जिसका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनाना है उसका या तो सिग्नेचर या थंब इम्प्रेशन, प्लस आपको एक स्कैंड फोटोग्राफ चाहिए होगा जिस पर्सन का डिसेबिलिटी कार्ड बनाना है, क्योंकि ये डिसेबिलिटी कार्ड इज वेरी सिमिलर टू अ पैन कार्ड विच हैज अ फोटोग्राफ, इट हैज योर कंप्लीट नेम, योर एड्रेस, योर स्पेसिफिक डिसेबिलिटी इज डिफाइंड इन दैट कार्ड. Everything is mentioned and given in the in this particular thing. So the card, as I mentioned, it's a very simple process. It's 8 or 9 steps are involved into it to apply, and then automatically the system allocates your application to the CMO of your respective district, who then goes through this entire thing. He will verify all the data which is provided in the application. अगर आपका पहले डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बना हुआ है और आपकी डिसेबिलिटी बहुत ऑब्वियस है जो उनको समझ आ जाती है, तो मे बी वो आपको एक असेसमेंट के लिए फिर ना बुलाएं. लेकिन अगर आपका फर्स्ट टाइम डिसेबिलिटी कार्ड बन रहा है तो दे मे कॉल यू फॉर दे मे गिव यू अ स्पेसिफिक टाइम टू कम फॉर एन असेसमेंट, जिसका टाइम, प्लेस, डेट वगैरह सब कुछ आपको वो डिटेल्स देते हैं, जिसमें एक पूरी एक टीम कॉन्स्टिट्यूट करी जाती है जो कि आपको असेस कर आपको डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनाकर फिर वो आपको ऑटोमेटिकली इस साइट के ऊपर अपलोड कर देते हैं. आप उसको देख सकते हैं, उसका प्रिंट आउट निकाल कर आप वो कार्ड को यूज कर सकते हैं. आई विल नाउ लीव इट फॉर आनंद भाई टू टॉक अबाउट द बेनिफिट्स ऑफ why should one go for a disability card, because he has done all this work, and I would like Anand bhai to take over from here and discuss about the benefits. Thank you, Samit ji. One of the main reasons government ne disability certificate jo tha, which was state level, has now converted, change kar diya hai to UDID card, is ki unko ek card banana hai, one card all over India, like Aadhaar card. Unko Aadhaar ka कार्ड की तरह हम ये कार्ड कहीं भी पूरे ऑल 28 स्टेट्स में दिखा के वी कैन शो दैट वी आर डिसेबिलिटी का डिटेल्स पूरा द कार्ड विल हैव ऑल द डिटेल्स बिकॉज द बायोमेट्रिक कार्ड एंड अ कार्ड रीडर कैन रीड ऑल द डिटेल्स ऑफ द कार्ड. वंस दिस डेटा वी आर एम्फसाइजिंग ऑल द कम्युनिटी ऑल द डिजीजेस टू गो फॉर दिस
बिकॉज कि गवर्नमेंट को एक बार डेटा मिल सकता है कि पॉपुलेशन डिसेबिलिटी पॉपुलेशन कितना है. तो इट्स इजी फॉर द गवर्नमेंट टू मेक स्कीम्स फॉर द डिसेबल्ड पर्सन. आज उन्होंने नए अलग करंटली नए नए स्कीम्स है, जैसे मैरिज बेनिफिट्स है, इन ट्रैवल है, कंसेशन दे रहे हैं इन रेलवेज में, स्टेट ट्रांसपोर्ट में, ऑल्सो बाई स्टेट बाई स्टेट, बिकॉज डिसेबिलिटी फाइनली इट कम्स बैक टू द स्टेट लेवल. तो उन्होंने एक डिसेबिलिटी का पेंशन चालू किया हुआ है, जैसे महाराष्ट्र में है वो लोग दे रहे हैं, स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं. नाउ देर इज ऑल्सो इनडायरेक्ट बेनिफिट्स लाइक इनकम टैक्स. तो पीपल ने अभी तक डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नहीं बनाया है, विच वी से दैट यस बनाना बहुत जरूरी है, बट टिल देन एटलीस्ट इनकम टैक्स रिबेट यू कैन गेट इट फ्रॉम योर न्यूरोलॉजिस्ट, वेयर देर इज अ 10 IA सर्टिफिकेट विच अ न्यूरोलॉजिस्ट गिव्स. The Act has in there are three conditions. One is ATU करके है, जिसमें the person who is disabled वो खुद अपना income tax में भाग ले सकता है. दूसरा है ATDD, जिसमें कि if a person the disabled person अगर dependent है, तो the person who is expense कर रहे है वो आज उसके लिए rebate ले सकते हैं. And third is ATDDB. ATDDB is the medical expenses which we incur on a disabled person. The limit is given is 40,000 rupees or less. Maximum is 40,000 rupees. You have to submit the bills out. The conditions, because you require disability certificate or the 10IA certificate, because it says compulsory ke 40% disability honi zaruri hai agar aapko chahiye 80,000, 75,000 rupees. And agar 80% ke above ho, then it has to be 1,25,000 rupees. That's why again the disability or the UID certificate is very much important also. Let me next slide. Then there are again, there is something called ADIP scheme, which has been implemented all over India, where they give you aids. They say for kids who have now, first there was an age eligibility of 18 years. Abhi wo log ne 16 saal kar diya hai. The kids who want to go to school, to colleges, they require mobility items. For that, they are giving up to maximum 25,000 rupees out there. The websites we have given out here, where people can go and there is a process which has to be followed. Then there is also loans for businesses. A disabled kid or an adult can get loans at a percentage very low, can be 4%, 5%, depending on the amount. Loan to start a business of 50,000 rupees up to 50 lakhs they give. Then there is something called health insurance. Mera Maya scheme. Also, there you have to enroll where the premium is just 500 rupees and the benefit is up to 1 lakh rupees. Yeah. So, we would prefer or we request every all the PED today people that people should and go for this UID ID card, which helps the government and also us to know the what the population to put pressure to the government also. Thank you. Thank you, Anand bhai. Thank you very much for all the presentations. Before we go into the question and answers and the discussion, can we, Sarika ji, can you do your questions so that we get a baseline of what kind of audience we have? So let's do. Poll or a Google sheet, whatever you have designed, Sarika. So I'm just sharing this on the chat. This is a Google form, and it has, you know, all download this. So there are very simple questions. That first question is, have you ever signed up for a disability certificate? You have to answer it yes, no, or maybe. Then, do you think disability certificate should be obtained for rare diseases? Then the third question is, do you think UDID is important? Then the fourth is the UDID form difficult to fill? I hope like you can download this and answer this. Would you want people to do it right now? If yes, then I mean, if they're comfortable, then yes. Maybe we can we go along. As we go along, maybe they can fill it up and send it to submit it again. Sorry? I think as we go along the discussion, let's throw the floor open because I think you also need to leave. Yeah.
So let's not wait for the forms to be filled up. Maybe as we go along, this form can be filled up. And definitely. Whenever anybody is comfortable, actually the main thing is we need to collect this data through these questions so that, you know, whatever we are planning ahead in future. So it depends upon these questions, you know, that kya difficulty aayi ki nahi aayi, aage kaise chalna hai, sabke kya preferences hain, you know. So if everyone can please at least download the form, you may fill it as we go along, and then simultaneously we can open up the discussion and have people. Are there people here who have any experience to share? Like we've had Samir ji, Vaishali ji and Anand bhai talk about the experiences they have had with dealing with these issues. So is there anyone in the audience who has had a similar experience or anything different? Has anyone ever had a challenge? Maybe we could start with that part of the discussion and then go into the questions. Vikas ji, kabhi aapne iske liye kuch prayatna kiya hai? हमारे कुछ पेरेंट्स ने भरे हैं सर्टिफिकेट और कुछ सक्सेस भी हुए हैं, कईयों को मिल भी चुका है जो कार्ड बन के आया, उन्होंने फोटो शेयर करी है उन्होंने. अच्छा, पेरेंट्स हैं. लेकिन क्योंकि मैं भी इसमें बिल्कुल, क्योंकि अभी जो मेरे भी क्वेश्चंस होंगे, जो पहला क्वेश्चन यही होगा कि क्या हम लोग रेयर डिजीज पॉलिसी से डिसेबल में शिफ्ट हो रहे हैं, ये मेरा सबसे पहला क्वेश्चन होगा. लेकिन जैसे समीर जी कह रहे हैं कि हम सबसे बाद में बात करेंगे इस चीज के लिए, तो मेरे बहुत सारी क्वेरीज हैं इस चीज के लिए कि क्या हमें अपने जो कैंपेन या अपने एडवोकेसी या अपनी डिमांड्स को क्या शिफ्ट करना है किसी और लहजे में या किसी और तरीके से. तो आप सब अपनी पूरी बात कर लीजिए, फिर हम वन बाई वन करके बात करेंगे, जिससे कई चीजें मेरे दिमाग से भी क्लियर होंगी कि हम एक्चुअल में करने क्या जा रहे हैं. समीर जी, वुड यू वांट टू आंसर दैट? आई डोंट. Is there any other query, any other anything that we want to discuss? We can then start with the question answers. Okay, Vikas ji, see, hum log jaise ki maine bataya ki hamara purpose kya hai is particular initiative ka, hum log chah rahe hain ki rare disease policy mein aisa koi bhi definition, unhone keh to diya rare disease, वो मतलब पहली चीज तो वो डेफिनेशन भी उसमें क्लियर नहीं है कि वो डिफाइन करेंगे कि नहीं करेंगे, कि रेयर डिजीज अगर किसी को है तो उसकी क्या, कैसे उसको डिफाइन करेंगे कि वो रेयर डिजीज उस इंडिविजुअल को रेयर डिजीज है. क्या वो उसका कहीं सर्टिफिकेशन आपको मिल रहा है? नहीं, वो सिर्फ आपको ये सिर्फ इतना बता रहे हैं कि आप एक पर्टिकुलर आपको डिसऑर्डर है और वो डिसऑर्डर जो है आपको आपका रेयर डिजीज कैटेगरी में फॉल करता है. और फिर उसके बाद, लेकिन वो सर्टिफिकेशन आपको कहीं से नहीं मिल रहा है, वो आपको कहीं पे भी सर्टिफाई नहीं कर रहे हैं कि आपको इसका आपको रेयर डिजीज है. पहली चीज वो है. दूसरा ये है कि हम लोग का जो प्रयास है वो ये है कि क्या हम एग्जिस्टिंग जो गवर्नमेंट के एक्ट्स और बेनिफिट्स और जो भी लॉज हैं, इसमें क्या हम अपने इंडिविजुअल्स को जो अफेक्टेड हैं, क्या हम इनको कोई बेनिफिट दिला सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? क्योंकि सबसे बड़ी चीज जो हमारे सामने जो दिखाई देती है वो है, जैसे आप ले लीजिए इंश्योरेंस ले लीजिए, अभी आज की डेट में कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी एक जेनेटिक डिसऑर्डर को कवर नहीं करती है. किसी को भी अगर प्री एग्जिस्टिंग डिजीज है जो कि जेनेटिक नेचर की है, तो वो कोई भी इंश्योरेंस कंपनी उसको कवर नहीं करती. लेकिन गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज हैं, क्योंकि जैसे कि आनंद भाई ने बताया, एक तो निर्माया स्कीम है जो कि नेशनल ट्रस्ट ने करी हुई है, उसके अंदर भी उनकी कंडीशंस हैं. हमको वो देखना है कि हम कैसे उस कंडीशंस के बीच में हम अपने आप को फिट करें, ताकि हम कुछ ना होने से कुछ तो मिल रहा है. अगर 1 लाख की भी पॉलिसी आपको मिल रही है तो वो क्यों ना हम दिखा सकते हैं उनको. दूसरा एक और उन्होंने पॉलिसी एक स्टार्ट तो करा था उसका, ये क्योंकि ये प्रेस में भी आया था, स्वावलंबन हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम, लेकिन उसको आगे नहीं लेके गए उन्होंने, उसके आगे उसकी डिटेल्स अभी तक से हमको नहीं मिल पाई है कि वो क्या स्कीम है और क्या करना चाहते हैं. जिसके अंदर जो क्या, जहां तक जो अभी मेरे को पता लगा है वो यही है कि वो स्कीम सबके लिए ओपन है,
उसमें ऐसी कंडीशंस नहीं है जो कि नेशनल ट्रस्ट के निर्माया स्कीम में उन्होंने डाली हुई थी, क्योंकि उसकी स्पेसिफिक कंडीशंस है निर्माया स्कीम में कि अगर वो कंडीशंस होती हैं तभी आपको वो आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। तो हमारा ये प्रयास नहीं है कि हम अपने आप को क्लासिफाई रेयर डिजीज से हटाकर हम लोग डिसेबिलिटी में जा रहे हैं, हम लोग का वो प्रयास नहीं है। हम लोग का सिर्फ ये प्रयास है कि हम एक जो हमें हम लोग अपने इंडिविजुअल्स को बेनिफिट कैसे दिला सकते हैं। जो लॉन्ग टर्म हमारा ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि आगे जाकर हम लोग उनके लिए और फैसिलिटीज और गवर्नमेंट के लिए, अगर हमको गवर्नमेंट से फाइट करना है या गवर्नमेंट को हमको डेटा देना है या उनके साथ हमको और उनसे कुछ प्राप्त करना है, वो किस तरह से करेंगे। जब तक हमारे पास कोई एक हमको एक साथ बांधने वाली तो चीज कुछ भी नहीं है आज की डेट में। कोई एक ऐसा सर्टिफिकेशन नहीं है या कोई एक ऐसा वो नहीं है कि हम कहें कि हम लोग सारे इकट्ठे हैं, ये तो एक मूल जबानी चीज है। लेकिन अगर हम लोग सारे मिलकर इकट्ठे होकर बोलते हैं कि हमको ये चीज चाहिए, तो वो उसके लिए हमारे लिए ये डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट एक ऐसा टूल बन सकता है ताकि हम उसका बेनिफिट ले सके। अगर मैं आपकी बात से ठीक से अभी तक समझा हूं कि हम में से ज्यादातर जितने भी पेरेंट एडवोकेसी ग्रुप हैं उनकी डिजीज तो जेनेटिक है और रेयर है, लेकिन क्योंकि उनके अपडेट ट्रीटमेंट न मिलने से हमें डिसेबिलिटी होती है, अगर मैं आपकी बात को ठीक से फॉलो कर रहा हूं तो, कि अगर मान लो किसी फॉर एग्जांपल एक रेट सिंड्रोम है बच्ची को और अगर उसे ठीक से ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा, उसको न मिलने से उसमें डिसेबिलिटी आ रही है, तो हम लोग एप्लीकेबल है इन चीजों को लेने के लिए। रेट सिंड्रोम में फिर भी आज आपको वो डिसेबिलिटी बहुत आसानी से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कोई भी उनको देखेगा तो वो आ जाएगा। लेकिन आप वो केस ले लीजिए, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूं, लेकिन अगर आपको कोई डिसऑर्डर है और उसमें आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम आती है और इतनी प्रॉब्लम आ जाती है कि आप कहीं पे चलने के लिए भी आपको अगर 10 कदम या 20 कदम भी आप चलते हैं तो आपका सांस फूलने लगता है, आप स्टेयर्स नहीं चढ़ सकते हैं, आपको कहीं पर भी चल, अब उसको अपेरेंटली देखने में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब बिल्कुल वो खड़े हुए आपके सामने तो उसमें कोई उसका ऐसा इश्यू नहीं दिखता है। लेकिन अगर वो उनको अंदर से प्रॉब्लम तो है, या हमारे जैसे आर्थराइटिस वाले ग्रुप्स की जो बात कर रहे हैं, अब देखने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दर्द तो अंदर से होती है। कैन आई लीव समीर जी? Absolutely. Thank you, Sarika ji. Thank you very much. I'm really sorry. I have to push for something. I'm really sorry. No problem. No problem. We'll continue this. This is being recorded, so we'll share this recording with everybody. Thank you. Thank you so much. Yeah. Thank you, everybody. I think Vishali ji wants to say something. Yeah. I just wanted to... Bye-bye, Sarika ji. Bye-bye. Enjoy Sunday. just one thing, Vikas ji, jo Sameer ji keh rahe hai na, usme... और एक चीज बहुत जरूरी है कि आप कहीं भी जाओ, जैसे कि वो कह रहे हैं कि हमें बाइंडिंग करने के लिए कोई कुछ नहीं है, और अगर आप जाते हो तो आपसे पूछा जाता है कि आपके इस पर्टिकुलर कंडीशन में कितने लोग हैं। अभी ये जानना तो बहुत जरूरी है लेकिन बहुत नामुमकिन है। सो अगर इस डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के द्वारा हमें अगर बहुत सारी नंबर्स मिलने लगे, जैसे कि गवर्नमेंट विल स्टैंड अप एंड से, अरे इतने लोग कहाँ से डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट ले रहे हैं, या फिर इतने लोगों को क्या प्रॉब्लम हो रही है, अगर किसी को नहीं मिल रहा है तो वी गो बैक टू द, जैसे कि मैंने कहा ना कि डिसेबिलिटी कमिश्नर के पास जाओ। तो अगर वो सारी चीजें बढ़ने लगी तो फिर गवर्नमेंट विल ऑल्सो टेक एक्शन, विल स्टार्ट गेटिंग अवेयर ऑफ इट। और दूसरी एक मिनट, और दूसरी एक चीज है कि अगर आप ठीक से देखोगे ना तो RPWD Act एंड SDG दोनों में, इसलिए मैंने उसका ये लिया था कि उसमें क्वालिटी ऑफ लाइफ पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया गया है। तो जैसे कि अभी समीर जी एग्जांपल दे रहे थे ना कि ब्रीदिंग डिफिकल्टी है, ये नहीं हो रहा है, तो वन इज दैट डिपेंडेंस हो सकता है लाइफ में, दूसरी बात ये है कि योर क्वालिटी ऑफ लाइफ इज गोइंग डाउन, सो यू कैन स्टार्ट फाइटिंग फॉर दैट क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑल्सो। क्योंकि अभी तक जो डिसेबिलिटी का था वो इट वॉज अबाउट यू नॉट हैविंग समथिंग, नाउ इट इज शिफ्टिंग टू यू नॉट हैविंग क्वालिटी ऑफ लाइफ। इसमें जो चेंज आ रहा है ना, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू कैप्चर दैट।
नहीं, मैं बिल्कुल आपकी बात ठीक से समझ रहा हूँ, क्योंकि जब भी हमने 8 या 10 साल पहले रेयर डिजीज पॉलिसी के लिए कैंपेन किया था, शायद प्रसन्ना जी सुन रहे होंगे मेरी बात, तो हमारा फोकस ये था कि 7,000 रेयर डिजीज है और 7 करोड़ हिंदुस्तानी इससे सफर कर रहे हैं। हमारा सबसे पहले ध्यान यही दिलाने पर था कि 7,000 डिजीज है, 70 मिलियन पीपल इन इंडिया सफरिंग बाय रेयर डिजीज। तो उसी को फोकस करके जब गवर्नमेंट का ध्यान गया और रेयर डिजीज पॉलिसी फॉर्म होने लगी, और अब लोग हम लोग बात कर रहे हैं डिसेबिलिटी के ऊपर, तो मैं किसी बात को डिनाई या काट नहीं रहा हूं। मेरा सिर्फ उतना सा ही कहना है कि क्या हम ये शो करें कि हमें रेयर डिजीज है और उससे हमें डिसेबिलिटी हो रही है, तो हमें सर्टिफिकेट चाहिए इस चीज का। समीर जी, क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? मतलब जो मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हो रहा हूँ कि हमें है तो रेयर डिजीज, हमें है तो रेयर डिजीज, लेकिन उससे हमें डिसेबिलिटी हो रही है, चाहे वो विजिबल है और चाहे वो इनविजिबल है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैंने उसमें जब आपने मुझे कल शेयर किया था, तो मैंने उसमें देखा कि सिकल सेल एनीमिया भी है, उसमें थैलीसीमिया भी है उसके अंदर। तो जब गवर्नमेंट उस पर फोकस कर रही है, तो निश्चित रूप से फिर हमारी डिजीज तो उसमें आनी ही आनी चाहिए, कि चाहे वो विजिबल है और चाहे वो इनविजिबल है। क्योंकि हमें रेयर डिजीज है इसलिए हमारे को डिसेबिलिटी हो रही है, हमारे बच्चों को या बड़ों को या जिनको भी। तो मैं समझ रहा हूँ कि हम लोग बिल्कुल ठीक उस पर चल रहे हैं कि रेयर डिजीज पॉलिसी अपनी जगह जैसे काम कर रही है जब भी बनेगी, लेकिन अगर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट हमें मिल जाता है या हमारा कार्ड बन जाता है, तो निश्चित रूप से कई चीजें उसके अंदर हमारे को अचीव होनी चालू हो जाएंगी। तो अब मैं ठीक से समझ रहा हूँ कि हम लोग बिल्कुल हमारा डायरेक्शन ये भी बिल्कुल ठीक हो सकता है। अच्छा, इसमें एक बात और जोड़ना चाहूंगा कि जो हमारा ट्रीटिंग डॉक्टर है, फॉर एग्जाम्पल हमारा कोई भी न्यूरो डॉक्टर है जिसे हम दिखा रहे हैं, तो क्या हम उसे कन्वे कर सकते हैं कि वो हमें लिख के देवे कि हमें डिसेबल सर्टिफिकेट मिलना चाहिए? क्या ये ठीक रहेगी? बिल्कुल, आपको आपको जो आपका ट्रीटिंग डॉक्टर है वो इसका सर्टिफिकेट वो ये रेकमेंड भी नहीं कर सकता, सर्टिफिकेट भी नहीं दे सकता। वो आपकी सिर्फ कंडीशन को बता सकता है कि आपकी प्रोग्नोसिस क्या है, आपका वो क्या ट्रीटमेंट चल रहा है और क्या हो रहा है, क्योंकि वो सब डॉक्यूमेंट्स आपको आपकी जब असेसमेंट के लिए आपको बुलाएंगे तब वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपसे वो लेंगे। मेरा आई थिंक आपका पॉइंट बहुत वैलिड है जो आप कह रहे हैं। मेरा सिर्फ ये पर्पस है कि हम लोग रेयर डिजीज को वो हमारा कैंपेन और एडवोकेसी जो है वो हमारा पैरेलल चलता रहेगा, उसमें हम लोग का कोई चेंज नहीं है। अब प्रॉब्लम ये है कि हमने ये तो कह दिया कि हमको डिजीज है, मैं रेयर को भी वर्ड को हटा दिया, हम लोग ने ये तो डिफाइन कर लिया कि हमको हमारे इंडिविजुअल्स को डिजीज है, लेकिन वो डिजीज को कवर करने के लिए आज की डेट में हमारे पास क्या है? हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, कोई हमारे पास ऐसा टूल नहीं है, कोई हमारे पास ऐसा वो सपोर्ट नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से या कोई और एजेंसी की तरफ से। हम लोग सिर्फ उसको डिजीज को ट्रांसलेट करके कह रहे हैं कि ये डिजीज जो है ये हमको डिसेबल कर रही है, और उसके लिए हमको सपोर्ट चाहिए। अब वो सपोर्ट जो आपका आ सकता है, एक चीज जो हमने जो एक इसमें बहुत इम्पोर्टेंट चीज है, हमने एडवांटेजेस की तो बात करी, लेकिन अगर आपने वो प्रेजेंटेशन में देखा हो उसमें एक उन्होंने उसमें एक बड़ा बहुत अंडरलाइन पॉइंट है, वो है बेंचमार्क डिसेबिलिटी। बेंचमार्क डिसेबिलिटी इन्होंने ये पहले भी थी और अभी वो कंटिन्यू कर रही है। बेंचमार्क डिसेबिलिटी का मतलब ये है कि आप डिसेबल, आपको जो इवैल्यूएशन करेंगे, जो आपकी असेसमेंट होगी, वो असेसमेंट आपको एक एक सेट परफॉर्मा के हिसाब, आप जैसे वैशाली जी ने बताया कि RPWD एक्ट है, वो उन्होंने बहुत क्लियर कर दिया है कि आपकी जो असेसमेंट होनी है वो इन इन क्राइटेरियाज के ऊपर इन इन पर्टिकुलर टूल्स के साथ वो असेसमेंट करेंगे, जिससे आपका रिजल्ट बहुत क्लियरली आपको डिफाइन होकर आ जाएगा। ये रिजल्ट जो आएगा, ये रिजल्ट आपको गवर्नमेंट की स्कीम्स का बेनिफिट मिलने के लिए 40% से ज्यादा होना चाहिए। इसका कहने का मतलब ये है कि वो सर्टिफिकेट में वो आपकी परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी मेंशन करते हैं, और वो 40% से जब ज्यादा होती है तभी आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। अब पॉइंट ये है कि आप कैसे उस चीज को प्रूव करते हैं या आप कैसे उसको पुट अप करते हैं, ये आपका ट्रीटिंग डॉक्टर आपको सपोर्ट कर सकता है। वो आपको बता सकता है कि आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आपको क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं, इंडिविजुअली काम करने के लिए, चलने के लिए, उठने के लिए, बैठने के लिए, किसी भी चीज के लिए, वो सारी चीजें आपको हाईलाइट कर
आपको बता सकते हैं कि आपको ये करने में प्रॉब्लम्स आ रही है जिसकी वजह से आप एक नॉर्मल लाइफ नहीं जी पा रहे हैं। तो बहुतों का ये इश्यूज आते हैं कि वो बार बार उनको हॉस्पिटल जाना पड़ता है ट्रीटमेंट के लिए, वो पर वो ट्रीटमेंट किस चीज का ट्रीटमेंट करना पड़ता है या किस चीज का उनको मेडिकल इश्यूज आते हैं, वो सारी चीजें आपका जो टीचिंग डॉक्टर है वो हाईलाइट करे ताकि आप जब आपके असेसमेंट के लिए वो बुलाएं आप उसको प्रेजेंट कर सके। यहाँ पे मैं एक थोड़ा क्लैरिफिकेशन और भी करना चाहूंगी कि एक बार हमारी जब डिस्कशंस हो रही थी तब वैशाली जी और समीर जी ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि गेटिंग दीज 21 कंडीशंस अंडर द डिसेबिलिटी एक्ट हैज टेकन वैशाली जी व्हाट 20 इयर्स। सो इट अभी हम अगर भी चाहे कि हमारे yeah so it has taken a very long time 20, from 4 yeah. to 21 years aur abhi aap notice karenge ki usme kai naam se hai aur kai conditions have been described so we will have to find where our condition can fit in if we wait for our condition's name to be included wo dusre 20 saal 25 saal lag jayenge। सो हम रेयर डिजीज के नाम से उसको घुसाने की कोशिश चलो करते रहेंगे वो अलग बात है बट एट दिस पॉइंट मे बी इट वुड बी अ गुड स्ट्रेटजी टू एटलीस्ट ट्राई एंड प्लग इन वॉट एवर इज अवर प्रॉब्लम इन टू देयर एग्जिस्टिंग 21 स्लॉट्स एंड इफ वी कैन put up a case saying that we are having low vision or we are having some other locomotor disability or some kind of problem, then maybe we stand a better chance to get a disability certificate in the near future instead of waiting for our condition to be recognized under the 21 plus. I mean, that is what I understood. Am I right, Vaishali ji? Yeah, absolutely. So, like I said, the first RPWD PWD Act came in 1995. The second one is coming 2016. And the difference is about 17 conditions. So, जैसे वो जी ये जो 7,000 conditions है rare disease वाली, वो तो पता ही नहीं है किसी को. You know, when you go to the lawmakers, they don't know anything about this. So, कैसे हम, how do we wait for it? Basically, why not grab what we can grab and keep pushing? क्योंकि इस पे हम लोग एक बार जरूर अभी बोलना हमने बोलना चालू किया है कि 350 डिजीज जो है इन 7000 आउट ऑफ 7000 डिजीज में जो 350 डिजीज है उन्हीं का ट्रीटमेंट या सपोर्टिव केयर अवेलेबल है तो हमें उसके लिए ज्यादा फोकस करना चाहिए कि इन डिजीज का ट्रीटमेंट भी अवेलेबल है इन डिजीज का सपोर्टिव केयर भी और एवरी पर्सन हैव टू राइट हेल्दी लाइफ जीने के लिए उसका राइट है कि उसको ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। तो वही एक रेयर डिजीज का कैंपेन शुरू से वो था उसके बाद में इसमें जुड़ा कि इसमें इंश्योरेंस मिलना चाहिए कि हमें मेडिकल इंश्योरेंस भी चाहिए। जैसे अभी मैं आपकी बात से सुन रहा हूँ कि निरामया स्कीम के अंदर कई डिजीज का इंश्योरेंस भी अवेलेबल है तो निश्चित रूप से आप सही कह रहे हैं कि ये एक तरह से मिलीजुली सरकार होनी चाहिए कि हमें जहां पर हमें हमारी चीज मिल रही है वहां पर हमें हमें उस चीज को ले लेना चाहिए। अगर डिसेबल सर्टिफिकेट से अगर हमें कई चीजें मिलती हैं तो हमें उसको जरूर उसको लेना चाहिए। तो क्या ये हमें और एक और बड़ा सवाल पैदा होता है कि हमें किस सेंटर पे जाना चाहिए? क्या हमें डायरेक्ट कमिश्नर को अप्रोच करनी चाहिए या कोई हॉस्पिटल्स ऐसे बने हुए हैं जिसपे हमें अप्रोच करनी चाहिए? ये सारी जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट सॉरी यूडी आप कुछ बताना चाहती हैं कीर्तिदा जी? ओके सर्टिफिकेट सो गवर्नमेंट हॉस्पिटल से मिलती हैं। सो योर यूडीआईडी सर्टिफिकेट अभी के लिए अगर किसी के पास अगर ओल्ड डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट्स ना हो और न्यूली अगर आप ये कर रहे हो अप्लाई कर रहे हो तो यू कैन जस्ट स्टार्ट ऑफ डायरेक्टली विथ ऑनलाइन सबमिशन और वहां से वो आपके जैसे समीर जी ने अभी बताया ना कि आपके जिले के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वो इंफॉर्मेशन पहुंचा दी जाएगी जहां से आपको फिर बुलावा आएगा। सो आई गेट इट स्टार्ट परस्यूइंग इट
और एक बात है कि अगर ये भी बताया गया है आरपीडब्ल्यूडी एक्ट में कि अगर किसी भी मुद्दे पे आपको प्रॉब्लम आ गई हो देन यू कैन लॉज अ कंप्लेंट और वो कंप्लेंट फिर आप कमिश्नर के ऑफिस में जाके स्टेट कमिश्नर फॉर पर्सन डिसेबिलिटी या फिर डिसेबिलिटी कमिश्नर इनके ऑफिस में जाके आपने भरनी है आपने लेटर देना है जो कुछ करना है। तो अगर आपकी आपकी आपकी, जी, आपकी सारी बात को मैं समराइज करता हूं अगर मुझे करेक्ट करिएगा मैं गलत हूं तो हमारी सभी रेयर डिजीज जो हम लोग जिसके लिए कैंपेन कर रहे हैं वो सभी डिसेबिलिटी एक्ट में कहीं ना कहीं मतलब एंटर करती है मतलब। हाँ तो बात ये ऐसी है ना कि बहुत पेचीदी बात है क्योंकि डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन किसी का भी नहीं है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया ना कि ये 21 कंडीशंस में थोड़े जो है वो डायग्नोस्टिक कंडीशंस है जैसे कि सेरेब्रल पॉल्सी नहीं इवन डीएमडी है या फिर हीमोफीलिया है तो ये तो डायग्नोसिस है लेकिन और लॉजिकल कंडीशन मतलब कि बहुत सारे आपको नर्व का प्रॉब्लम है अभी ये आप कैसे एक्सप्लेन करोगे। तो इफ देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि हम ये जो लूप होल है ना क्या हम इस लूप का इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे मोटर डिले डेवलपमेंट उसके अंदर मैंने पढ़ा है लोको मोटर मोटर डेवलपमेंट या मोटर तो उसके अंदर मैं समझता हूँ काफी सारी डिजीज एंटर कर जाती हैं उसके अंदर क्योंकि कहीं ना कहीं जितनी रेयर डिजीज है जो कि जितनी भी रेयर डिजीज है वो कहीं ना कहीं डेवलपमेंट को तो उसको तो मतलब उसको तो मारती है डेवलपमेंट को तो डिले करती करती है तो हम लोग वो जो एक लोको मोटर डेवलपमेंट है या मोटर डेवलपमेंट है डिले उस पर हम लोग अपना फोकस कर सकते हैं कि हाँ इस तरह की डिजीज हमारे बच्चे को या हो रही है बकायदा। जी जी बिल्कुल और एक बात है जो बहुत अहम है बहुत इम्पॉर्टेंट है वो है कि बहुत सारे लोग जिनको डिसेबिलिटी हो या फिर रेयर डिजीज हो वो इतराते हैं डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट लेने से और फिर निरामया स्कीम लेने से। तो क्या हो रहा है ना कि गवर्नमेंट के पास ऐसे जैसे कि पैसा है लेकिन कोई मांग नहीं रहा है तो फिर ये पैसा वापस जाता है किसी और चीजों में लगाया जाता है और फिर अगले साल आप जो पैसा डिसबर्स होने को है सम वो कम हो जाती है। सो वन ऑफ द थिंग्स दैट वी टेल पीपल इज अगर आपको उस पैसों की जरूरत ना हो कोई बात नहीं आप ले लो और किसी और को दे दो मतलब झूठ मूठ से नहीं। व्हाट आई मीन इज दैट कि पेंशन कोई बोलता है कि नहीं मुझे पेंशन की कोई जरूरत नहीं आई एम क्वाइट केपेबल ऑफ लिविंग लेकिन वो अगर आप वो दान में दे दो वो 1000 rupees आप मत खर्च करना किसी और को दे दो बट इट विल स्टार्ट गेटिंग यूजफुल स्टैटिस्टिक्स बन जाएगी। ठीक बात जी वैशाली जी दैट इज अ गुड वे ऑफ मूविंग फॉरवर्ड बट वन ऑफ द अदर रीजंस दैट लॉट्स ऑफ पीपल मे नॉट बी अप्लाइंग इज आल्सो द डिफिकल्टीज एंड चैलेंजेस इन द प्रोसेस। तो हाउ बिकॉज वो इतना इजी प्रोसेस नहीं आई थिंक आनंद भाई ने बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया था कि वो लास्ट टाइम टुडे ही डिडंट टॉक अबाउट द चैलेंजेस बट मे बी आनंद भाई आप चैलेंजेस के बारे में भी थोड़ा सा बताइए। आई जस्ट सॉ मैसेज ऑफ शिखा जी वेयर शी सेड एप्लीकेशन किया हुआ है। नाउ द प्रोसेस वैसा है कि जब आप लोग एप्लीकेशन करते हैं ऑनलाइन ऑन दिस UDID There is also their government has given a list के आप कौन से स्टेट में हो कौन से सिटी में हो। When you do that, there is list of centers आ जाते हैं। ऐसा नहीं है कि एक government hospital ही है। For example, in Bombay there are government hospital also and there is also All India Institute of Physical Handicap which is at Haji Ali. That institute is a private semi-private type which is also included. This is an online application form. You take the printout of the form, you go to this government hospital. आप कस्टमर केयर में पूछेंगे तो आपको बोल देगा कि यहाँ एक डिपार्टमेंट ये है। They will take you to that department. There is an officer sitting out there. The officer will check your form with the online system and they will then tell you to go to the neurological department. Then it's a whole process. It's a half day process. वो तो है half day picnic हो जाएगा आपका because it's a government. So from one department to second department they say, but it is basically
you fill the form, they will send you to a neurologist. From the neurologist, they will send you to orthopedic, and from orthopedic, they will send you to a physiotherapy department. These are three departments which get covered, and then on the basis of this, you get, they will do the marking system, as Vaishali ji has said, and then they will send this data again back to the UDIT on your form details, because the application reference number rahega wahan pe, and then you will get a certificate within 1 month online access. This is the practical small whole process how it works. That's all. यहाँ पे मैं आई थिंक आई वुड लाइक टू जस्ट फोकस ऑन द रोल ऑफ द पीएजी लीडर्स बिकॉज आई थिंक एज लीडर्स ऑफ द कम्युनिटीज वी विल हैव टू वर्क हार्ड एट क्रिएटिंग दिस अवेयरनेस एंड वी विल हैव टू एनकरेज पीपल टू डू दीज फिल इन दीज फॉर्म्स आई नो द प्रोसेस may be a little tedious, but that is where I think we will have to play a more active role. And Vaishali ji, aap continue kare. नो जस्ट एक ही पॉइंट बताना था कि हाँ दिक्कतें तो आएंगी, बहुत सारी दिक्कतें आएंगी, यू नो इट ऑल डिपेंड्स ऑन कि आपको क्या जरूरी है कि नहीं है. You know, घर बैठ के तो ये कुछ नहीं मिलने वाला हमें. We've been fighting for it. We have to continue fighting for it. और एक चीज बताऊंगी कि I also know a lot of parents from abroad. तो जैसे कि हम सोचते हैं ना कि अमेरिका में बहुत सारा कुछ मिलता है, इट्स वेरी इजी, यू जस्ट गेट इन टू द सिस्टम और सब कुछ मिल जाएगा, ये बात नहीं है. They're not even getting a diagnosis in time. तो वहाँ पर भी लोग झगड़ रहे हैं, तो हमें तो करना ही है ये सब. आई थिंक इफ वी गो विद दैट इन माइंड कि ये होने वाला है, इवन इफ देयर इज ऑल दिस, ये सुविधा अगर हो फिर भी हमें कोशिश करनी ही पड़ेगी, हमें तो झगड़ना ही पड़ेगा, तो देन एटलीस्ट वी प्रिपेयर्ड फॉर इट. तो ऐसे मत सोच के आप जाइएगा कि हाँ ये तो अभी बिल्कुल आसान हो गया सारा, तो कल मुझे ये सर्टिफिकेट मिलेगा या फिर निरामया स्कीम मिल जाएगी. So that is important for PAG leaders also to remember. क्या आपको ऐसा लगता है कि हमें किसी ब्रांड एम्बेसडर की जरूरत है, किसी ऐसी पर्सनालिटी की? फॉर एग्जाम्पल अर्जुन मुंडा है, उनके दोनों बच्चों को सिकल सेल एनीमिया है, या अरुण शौरी है, उनके जो बेटे को है डीएमडी करके डिजीज है. तो क्या आपको ऐसा लगता है कि हमें ऐसे किसी ब्रांड एम्बेसडर की जरूरत है जो हमारी चीज को और आगे लेके जाए? बिल्कुल, ब्रांड एम्बेसडर इज मार्कॉम, है ना, मार्केटिंग कम्युनिकेशन इज सच एन इम्पोर्टेंट. आजकल सब कुछ बिकाऊ है और सब कुछ बिक्री के लिए वी नीड अ ब्रांड एम्बेसडर, सो दैट इज डेफिनेटली देयर. ओनली थिंग इज दैट वी हैव टू बी क्लियर कि वो ब्रांड एम्बेसडर जो है वो हम कैसे यूज करेंगे. सिर्फ ये जरूर अच्छा ना, आई मीन इट वोंट बी नाइस इफ यू कॉल समबडी, बहुत एक वीआईपी को बुलाओ और कहीं किसी को बुलाओ और फिर देन वी आर एट अ लॉस कि व्हाट इज द प्रोसेस, अभी आगे कैसे जानी है. जैसे कि हम अब सोच रहे हैं कि एडवोकेसी के दो पहिए है ना, कि एक तो रेयर डिजीज पॉलिसी है और द सेकेंड वन इज टू गेट दी स्टैटिस्टिक्स नंबर्स एंड डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट. तो किस चीज पे हम इस्तेमाल करेंगे? सो मे बी अ थॉट प्रोसेस ऑन दैट विल बी वेरी नेसेसरी. प्रसन्ना जी, आपके कुछ स्पेशल कमेंट रहेंगे इस पे? आपने पूरी बात सुनी है. अच्छा, वन सेकंड, आई वांटेड टू से विकास जी, अगर आई थिंक समीर जी ने भी ये आई थिंक प्रोसेस किया था दैट पीएजी के जो लीडर्स है, इफ यू गो टू दिस हॉस्पिटल टेल देम कि मेरे पास 10 कैंडिडेट है, 15 है, ये उनका सर्टिफिकेट करवाना है, आप एक स्पेसिफिक डे दे दीजिए कि हम उसी दिन पे ये 10 जन आ सकते हैं, इट बिकम्स अ वेरी इजी प्रोसेस. बहुत अच्छा सजेशन है सचिव वाला. एक्चुअली आप कुछ बोलना चाहेंगे, कुछ कमेंट करना चाहेंगे? मैं कुछ नहीं सर, पूरा स्टार फाइव जो आरपीडब्ल्यूडी है वो जो भी बता रहे ठीक है, एंड यू नो इट इज ऑलवेज सेड वी हैव टू फायर फ्रॉम ऑल सिलेंडर्स, जो किधर किधर मौका मिलता है फायर करना है, बस ये और एक मौका है आरपीडब्ल्यूडी एक्ट. Yes, I want Shirol or thing to comment is, I agree with what Vikas Bhatia was saying, like how do you retain the focus on rare disease when we are working on the PWD Act also, because it's very important. The Disability Act is important, getting use of its provisions is important,
But how do we retain the focus on the rare disease? Because supposing insurance itself, if I go on rare disease insurance, they can say go to Niramaya, anyways, there in the Disability Act. Then what do we do? See, I don't think we are deviating from our main focus. The main focus on rare disease and rare disease policy, getting treatment, will continue. That is the main focus. This is only a subsidiary arrangement, subsidiary opportunity, hai, which we are using it. Okay, by looking into RPWD, is not that we are deviating from or leaving rare disease altogether. Because rare disease policy will come, in what format, but something will come. Okay, once the policy comes into picture, then our discussion, focus, fight will continue to include more and more support, more and more treatment options in the rare disease policy. ललित जी, और एक बात बहुत जरूरी है कि ये निरामया स्कीम में देयर इज ओनली अ सर्टेन प्रोविजन, सब कुछ प्रोविजन नहीं है. जैसे कि अगर आपको 1 लाख भी मिल रहा है तो वहां पे भी डिविजन्स हो रही हैं कि सर्जरी के लिए 50,000 और किसी चीज के लिए 50,000. नाउ व्हेन वी आर परस्यूइंग द रेयर डिजीज पॉलिसी, इफ गेट टू श्योर, ये बात तो सब लोग बात कर रहे हैं इसकी, निरामया स्कीम की, कि देयर आर लॉट्स ऑफ कंडीशंस जहां पे सर्जरी की जरूरत ही नहीं है, मेडिसिन इज मोर इम्पोर्टेंट. तो ये बात कहां पे कैसे जाए वहां तक? So unless and until we also marry it with the rare disease policy, it will be very difficult to show. So both have to go parallel. Like for example, along Niramaya we have only 1 lakh, but we also have a scheme called Rashtriya Arogya Nidhi, RAN scheme, where there is a 25 lakhs is available for the same one-time treatment. Okay, if the cost of treatment, bone marrow transplantation, stem cell therapy, liver transplantation, there's a bada-bada bimari hai, bada-bada, you know, surgery requirement hai, already there is a scheme. But only thing, that is only for BPL families. Okay, but even Niramaya also is on the same platform, but at least something is available. Later on we need to see how to include the other section of the society, and that will happen only when the rare disease policy comes into picture. So rare disease policy, when it comes, it is not overnight solves our problem. It will only give identity to our disease condition. Today we do not have an identity, like what Samir ji always keep on saying, that rare disease identity nahi, because we are not included in any of the government scheme. The policy will ensure that, okay, there is one more section, some more people are in this bucket or a category. Later on, how to connect each of these policies, either through government or on our own. Today we are exploring the option on our own. Okay, let's go to this policy and try to get this benefit. Tomorrow, once the policy comes, there may be a situation where government itself will start plugging in loopholes or connecting between the two policies. When it comes to supportive care or a standard of care, they might say that, okay, let's include in RPWD, which is already there, certain amount, maybe physiotherapy, maybe, you know, disability, pension, all such things. I think that is what we are trying to create here, you know, support system and identifying the समीर जी, मैं इनकी बात से अगर एक बात समझ रहा हूँ तो आप मुझे करेक्ट करिएगा. हम जिस तरह से अभी वेबिनार कर रहे हैं, और आने वाले दिनों में जैसे वैक्सीन आ गई है, कोरोना सेमिनार भी चालू हो जाएंगी, तो क्यों नहीं हम पॉलिसी में जो हमारे ट्रीटिंग डॉक्टर्स हैं, जिनको हम गेस्ट ऑफ ऑनर के लिए बुलाते हैं स्पीच के लिए, उनसे भी ये कन्वेंस कर, मतलब उनको से भी ये बुलवाएं कि वो डिसेबिलिटी एक्ट, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के लिए हमारे पेरेंट्स को प्रोत्साहन करें, उनको गाइड करें कि एटलीस्ट ये तो वो बनवा ही लें. समीर जी, आपकी आवाज म्यूट है. विकास जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. मेरे हिसाब से जो फर्स्ट स्टेप करना है हमको, वो हमारे को पीएजी लीडर्स को करना है, पेरेंट सपोर्ट ग्रुप्स के जो लीडर्स हैं उनको करना है. और ये चीज आप उनको तब, वो पेरेंट्स भी आपका उसके लिए अप्लाई या उसके लिए वो प्रोसेस में तभी जाएंगे जब उनको ये समझ आएगा इसका एडवांटेज क्या है. आज की डेट में बहुत सारे, मैं कहूँगा एटलीस्ट 90% हम में से लोगों को पता ही नहीं है कि हमारे को ये स्कीम, ये प्रोविजंस हैं, लेकिन वो एग्जर्ट ही नहीं कर रहे हैं. वो अपने राइट्स, जो उनके राइट्स हैं, वो उनको पता ही नहीं है, तो वो क्या करेंगे? तो पहला स्टेप हमको जो लेना है, वो लेना है हमारे
PAG leaders, parent support group leaders को कि अपने groups में आप introduce करें, उनको बोलें कि आपको सबको disability certificate लेना चाहिए और अगर आप सर्टिफिकेट लेते हैं तो आपको ये फायदे हो सकते हैं। अब आप वो फायदे अवेल करते हैं या नहीं करते हैं वो भी अगेन इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंडेंट रहेगा, लेकिन एटलीस्ट उनके पास एक मैं कहूंगा एक एक एडवांटेजेस पोजीशन में तो आप आ गए, आपके पास इंश्योरेंस पॉलिसी है, आप अब आपकी मर्जी है आप वो इंश्योरेंस पॉलिसी को अवेल करते हैं या नहीं करते, लेकिन एटलीस्ट आपके पास एक बैकअप तो है ना कि अगर किसी वजह से आप अगर उस टाइम आपके पास पैसा नहीं होता है तो आप वो इंश्योरेंस पॉलिसी अपनी यूज कर सकते हैं। तो दिस बिकम्स अ बैकअप प्लान एटलीस्ट फॉर पीपल, और इसमें उनका प्रॉब्लम्स आएंगी, देयर इज नो डाउट, वो लोग बहुत सारे केसेस को डिस्क्वालीफाई भी करेंगे, वो कहेंगे नहीं ये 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 डिसेबिलिटी में नहीं आता है, वो हमको उसके लिए फाइट करना है, दैट इज वेयर द एडवोकेसी ग्रुप विल कम इन। बट अगर अगर पेरेंट सपोर्ट ग्रुप्स ने उसको आगे नहीं लेके गए और उसको अप्लाई नहीं करा तो फिर हम कुछ भी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि हम लोग इंडिविजुअली तो किसी के लिए भी जाकर हम अप्लाई नहीं कर सकते, आपको हमसे सपोर्ट चाहिए कि आप हमको बताइए किस तरह से फिल इन करना है, वी विल डू दैट। लेकिन अगर आप कहें कि हाँ सब कुछ आप ही कर दीजिए और सारा वो उधर प्रोसेस आप करती है, वो हम नहीं कर सकेंगे। उसके लिए आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही है वो प्रॉब्लम्स को हम एड्रेस करने के लिए तैयार हैं, वो हम आपको आप कहते हैं अगर आप कहते हैं कि आपके ग्रुप को भी एड्रेस करना है, उनके साथ भी डिस्कशन करना है, वी आर ओपन टू डू दैट, वो भी हम करने को तैयार है, लेकिन करना आप लोगों को ही पड़ेगा, करना लीडर्स को ही पड़ेगा, उनको ही सारा ये एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि क्या इसके एडवांटेजेस हैं, क्यों करना चाहिए और उसका करने के बाद आपको क्या उसका फायदा हो सकता है। और किसी से और किसी से और काफी सारे ग्रुप के अंदर है, अगर कोई और सजेशन देना चाहे तो बहुत अच्छा रहेगा। अर्चना जी हैं, अरूबा जी हैं, पवित्रा जी हैं, राहुल जी, रूबी जी, कोई भी अगर बताना चाहे तो हमें बहुत अच्छा रहेगा कोई सजेशन अगर आप लोगों के मिलेंगे तो। थैंक यू विकास जी, आई एम सॉरी मैं थोड़ा सा ऑन ऑफ करके आई हैव टू आल्सो टेक केयर ऑफ माय चाइल्ड, बीच बीच में उसको कभी वॉशरूम जाना ही सब मैं बीच बीच में सुन रही थी, बट ओवरऑल व्हाट आई हैव अंडरस्टूड इज दैट एंड आई टोटली अग्री एंड थैंक यू सो मच समीर जी एंड वैशाली जी फॉर गिविंग दोज इनसाइट्स। आई टोटली अग्री कि सबसे पहला तो हमारा यही काम है कि जो एग्जिस्टिंग बेनिफिट्स है, आई टोटली अग्री कि 90% से ज्यादा लोग जानते ही नहीं है कि है क्या, अगर सुना भी हो तो ये नहीं पता है प्रोसेस क्या है, कैसे अप्लाई करते हैं, कितने बेनिफिट्स हैं। तो सबसे पहले तो जो हमारे ग्रुप लीडर्स हैं, हमें सबसे पहले तो ये नॉलेज इंफॉर्मेशन डिसिमिनेट अपनी इंटरनली करनी चाहिए, और जहां तक जो मैंने समझा है कि अगर हम चाहते हैं हमारी भी डिसीज इंक्लूड हो तो आई थिंक दैट्स अ वेरी लॉन्ग प्रोसेस, जैसे हम बात कर रहे थे 20 साल लग जाते हैं ऑल दैट, विच इज एन ऑन गोइंग प्रोसेस। मैं ऐसा समझती हूँ कि रेयर डिसीज पॉलिसी अलग है और ये डिसेबिलिटी एक्ट जो हम बात कर रहे हैं ये अलग है, दोनों दो पहिए हैं, हम दोनों को मिक्स नहीं कर रहे हैं। बिकॉज डिसेबिलिटी में क्या होता है कि हमारी तो डिसेबिलिटी है बिकॉज ऑफ डिसीज, बट देर आर अदर, जैसे एक्सीडेंट होता है किसी का है ना, वो भी तो व्हील चेयर पे आता है बंदा, बट वो तो डिसीज से नहीं हुआ, तो बट उस रेयर डिसीज जो RPWD एक्ट है उसमें तो वो भी आते हैं, हम भी आते हैं वो भी आते हैं, सो इट्स अ सेपरेट सब्जेक्ट एंड दिस इज अ सेपरेट, दोनों का फोकस अलग है एंड रेयर डिसीज पॉलिसी पे फोकस हम बिल्कुल नहीं हटा रहे, दैट इज अ यू नो साइमल्टेनियस प्रोसेस जो चलता रहेगा और हमेशा चलेगा जब तक इसमें हमारा रिजोल्व नहीं होते, हमारी एड्रेस नहीं होती प्रॉब्लम्स। एंड जहां तक रेयर डिसीज पॉलिसी की बात है उसमें तो डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट, पैलिएटिव केयर, यू नो, और सबसे बड़ी बात है जो फंडिंग फॉर ट्रीटमेंट वगैरह वो सब है। इसमें है अबाउट राइट्स ऑफ ए पर्सन विद डिसेबिलिटी, जहाँ पे बात आती है राइट फॉर एजुकेशन, इक्वालिटी इन एजुकेशन एंड ऑल्सो एम्प्लॉयमेंट एंड ऑफकोर्स क्वालिटी ऑफ लाइफ वगैरह जो वैशाली जी कह रही थी, आई टोटली अग्री विद दैट, डिग्निफाइड लाइफ ऑल्सो। मैं मेरा एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगी, मेरी डॉटर जो अभी इसी जस्ट 20 नवंबर में उसने 12th स्टैंडर्ड पास किया, उसके बाद उसने JEE एग्जाम लिखा है, उसके बाद JEE एडवांस एग्जाम लिखा है, बाय गॉड्स ग्रेस शी हैज गॉट इनटू IIT कानपुर इन कंप्यूटर साइंस एंड शी इज आल्सो बैटलिंग स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी व्हिच इज अ वेरी वेरी यू नो लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज।
उसके एग्जाम्स के दौरान जो हमने फेस किए हैं इतने चैलेंजेस, हमारे पास है डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जो मैंने सिविल हॉस्पिटल से बनवाया है, बट उस और उसके जो एग्जाम में जो एक्स्ट्रा टाइम वगैरह मिलता है वो सब तो ठीक है, बट एक जो इश्यू है जो कहीं एड्रेस नहीं है जो मैंने फेस किया है, जिसके लिए आई विल कंटिन्यू टू फाइट विद द गवर्नमेंट, कि एर्गोनॉमिक्स कहीं पे नहीं आता है. अभी जैसे कि एक्स्ट्रा टाइम तो दे दिया, बट जब हम एडवांस एग्जाम लिखने के लिए बच्चे के लिए हम पहले से ही जाके सेंटर में देख रहे हैं कि कंप्यूटर इतना ऊंचा रखा है, टेबल इतनी ऊंची है, बच्चा लिखेगा कैसे. घर की बात कर रही हूँ मैं, घरों की बात कर रही हूँ. तो जैसे फॉर एग्जांपल उसके यू नो अपने लैब में गोदी में लिख करके पेपर लिख रहा है बच्चा, आपका एक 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 क्वेश्चन के लिए 6 सेकंड का टाइम है, आप कितने क्वेश्चन कर पाओगे ऐसे इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन में, एंड योर मार्क्स विल डिटरमिन योर एडमिशन इनटू द यूनिवर्सिटी. सो कितना चैलेंज है बच्चे के लिए कि आपको एर्गोनॉमिक्स के इश्यू इतने ज्यादा है. तो हमने फिर बहुत फाइट करके किसी तरह से यू नो मैं एनटीए सेंट वहां गई, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिस गई, कहां कहां फाइट कर करके मैंने अपने बच्चे का तो करा लिया, बट देन आई एम श्योर ये प्रॉब्लम और लोगों को भी आएंगी. तो एज अ पेशेंट ग्रुप एडवोकेसी लीडर्स मेरा यही सोच है कि जो इश्यू मुझे आया वो आने वाले जनरेशन या औरों को ना आए, उसके लिए आई विल एटलीस्ट पुट अप माई केस इन फ्रंट ऑफ द गवर्नमेंट के चलो तुम आज नहीं तो कल इस चीज को करो, सो दैट और लोगों को इसका फायदा हो. दैट इज वन थिंग. सो वी ट्राई टू डू लिटिल बिट यू नो स्मॉल स्मॉल थिंग्स बाय शेयरिंग अवर एक्सपीरियंस, बट टुडे आई एम सो हैप्पी कि ये डिस्कशन हो रही है, विच इज सो इम्पोर्टेंट. क्योंकि क्या होता है डेयर डिसीज में हम इतने ज्यादा घुस गए हैं, इतने ज्यादा हमारे प्रॉब्लम्स हैं हमारे बच्चों के केयर गिवर्स हैं, हम उनको देख रहे हैं उनकी हेल्थ एजुकेशन एंड यू नो इन कोविड टाइम्स जहाँ पे हम वैक्सीनेशन के लिए हॉस्पिटल नहीं जा पा रहे, डर के मारे फिजियोथेरेपिस्ट को नहीं बुला पा रहे, हम खुद ही फिजियोथेरेपी कर रहे हैं. तो लाइफ इतनी चैलेंजिंग हो गई है कि हम इस विषय को आई थिंक हम नेग्लेक्ट कर रहे थे या भूल गए थे, बट थैंक्स यू नो टू यू ऑल टू ब्रिंग दिस अप कि अरे जो एग्जिस्टिंग जो बेनिफिट है उसको तो पहले समझ लो, उसको तो पहले ले लो, इट इज ऑलरेडी देयर, बट हम इसमें भी अभी तक हमने मास्टरी नहीं किया. तो आई थिंक फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड एंड डिसिमिनेट दिस नॉलेज इंटरनली. एंड मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप में से कोई अगर थोड़ा सा समय निकाल पाए, एंड इफ वी कुड इनवाइट यू ऑल जो ऑलरेडी इस चीज को थोड़ा समझ चुके हैं, अगर हम अपने जो ग्रुप के लोगों को अगर हम ऐसे करके कर लेना कि जो लोग ऑलरेडी समझ गए अगर वही सारे लोगों को अगर ये कर दे नॉलेज, इफ इट इज ओके विद यू नो यू ऑल, तो आई थिंक ये नॉलेज को डिसिमिनेट करना बहुत जरूरी है कि एग्जिस्टिंग बेनिफिट तो पहले ले लो, तो समझ लो पहले, बाद में हम ये ऑफकोर्स साइमल्टेनियसली लड़ते रहेंगे सरकार के साथ कि अब ये भी इसमें इंक्लूड करो, ये भी करो, वो भी करो, विच विल टेक अ लॉन्ग टाइम, जैसे कि होता ही हमारे देश में. So I just wanted to share a little bit of my experience and thank you so much for holding this webinar and you know talking about this you know issue. Thank you so much. Thank you, Archanadi. I would just like to take lead on this. I think it's a very very relevant point points that you've raised. I'm just trying to address Vikashji's concern and you know the general thing what we are talking about. Now, Archanadi fought to get. Accessibility is an issue. The accessibility could be in terms of she's talking about agglomerations, but it could also be related to general accessibility. बहुत सारे centers ऐसे हैं जहाँ पर wheelchair access नहीं है, या जहाँ पर वो लोगों को सीढ़ियाँ चढ़के जाना पड़ता है. समीर जी, I'm so sorry to you know interrupt in between. मुझे दोनों issue आए sir. मेरे daughter का center ऐसी जगह दिया गुड़गांव में जहाँ पे first floor पे था center. जहाँ पे लिफ्ट नहीं थी, रैंप नहीं थी, आई हैड टू फाइट टू द हेडक्वार्टर्स ऑफ एनटीए टू गेट द सेंटर चेंज टू अ ग्राउंड फ्लोर सेंटर. तो वहाँ पहली लड़ाई तो एक्सेसिबिलिटी हो गई, दूसरी लड़ाई जाके देखी कि वहाँ एर्गोनॉमिक्स का दो लड़ाई हो गई. सो दैट इज व्हाट आई एम सेइंग. अब विकास जी इस सिचुएशन को अगर आप ले लीजिए, अगर इनके पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नहीं होता तो उसके लिए इनको जाकर वहां पर एक्सप्लेन करना ये चीजें कि ये कंडीशंस मेरी बेटी के साथ है वुड हैव बीन अ बिग चैलेंज. लेकिन अगर आपके पास एक डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है एटलीस्ट इट बिकम्स इट्स योर राइट, इट्स अ राइट विच इज डिफाइंड इन द एक्ट. आप उसको उसके ऊपर चैलेंज तो कर सकते हैं. रेयर डिजीज के ऊपर अगर आप कहें कि मेरे बच्चे को रेयर डिजीज है और उसको आप वो किस एक्ट में आप कह रहे हैं वो प्रोविजन आपने की. द पॉइंट इज डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट इज giving you an entitlement to a right, and that is what we are working on.
कि एटलीस्ट उस राइट को तो आप एस्टैब्लिश करिए ना, जो कि आज की डेट में वो राइट जो है वो बड़ा फ्लूइड है, वो कहीं पर क्लियरली डिफाइंड नहीं है। तो अगर हम लोग ये डिसेबिलिटी एक्ट में एक बार ही अंदर घुस गए तो एटलीस्ट हमारा एक बेस तो सेट हो जाएगा ना, जहां पर हम अपने राइट्स को एग्जर्ट कर सकते हैं। कैसे टेबल ठोक कर हम बोलेंगे हमारे को ये तो हमारे को एक्ट में लिखा हुआ है हमको ये राइट चाहिए, हमको दो आर्ट के, तो वो चीजें तो हमारी एस्टैब्लिश हो जाएगी। समीर जी, अगर मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं होता तो मैं किस मुंह से जाके लड़ती? मैंने तो उनसे इसलिए भी लड़ा कि अरे मैंने मेरी एप्लीकेशन में जब लिखा है कि बच्चा डिसेबल्ड है, तो फिर तुम्हारे कंप्यूटर सिस्टम में नहीं आता कि सेंटर तुम कहाँ पे दोगे? फायदा क्या हुआ सर्टिफिकेट देने का, ये सब करने का? व्हाट इज द पॉइंट? एंड यू हैव अ कंप्यूटराइज्ड सिस्टम, तो आपका इसका मतलब आपके सिस्टम में ये प्रोविजन ही नहीं है। मैं तो चलो दिल्ली में हूँ तो आ गई आपके पास हेडक्वार्टर में जो नोएडा में है, बट बाकी देश के लोग कहाँ जाएंगे? और मैं फोन कर रही थी पहले, मैंने सोचा कोविड में कौन जाएगा, ये बात है आई थिंक जुलाई वगैरह की, मैंने कहा कौन जाएगा कोविड में, बट ये डरते डरते मैं पूरा मास्क शील्ड ला के गई, और मेरे को ये भी डर है मुझे अगर हो गया कोविड तो मेरे बच्चे को तो 100% हो जाएगा, मैं तो उसको कितना उठाती रहती हूँ, आई एम सो क्लोज टू हर, सो यू नो उनको उनसे मैं लड़ पाई बिकॉज आई हैड द सर्टिफिकेट, यू नो। तो ये सर्टिफिकेट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस। अच्छा, उसमें ये भी होता है लोकोमोटर में मुझे डालना पड़ता है क्योंकि ऐसे में तो है नहीं उसमें, बट अब मैं ऐसे में डालने में अभी तो 20 साल लगेंगे उसमें, तो कम से कम लोकोमोटर में एटलीस्ट मैं सर्टिफिकेट तो बना लूं, जो है कम से कम उतना तो ले लूं। दिस सर्टिफिकेट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और एक चीज आती है समीर जी कि जब हम हायर एजुकेशन में आते हैं ना, तो ये चीजें और भी, जैसे अगर आपको दिल्ली में पढ़ना है ना किसी इंजीनियरिंग कॉलेज में, तो एक और इंस्टीट्यूट है जहाँ पे आपको ये जाके प्रूव करना पड़ता है कि आपका बच्चा क्या ये एम्प्लॉयमेंट ले करके क्या करने वाला है, तो इतना कुछ प्रूव करना पड़ता है, इतना कुछ चैलेंजेस हैं। आई मीन आई थिंक वी हैव अ लॉन्ग वे टू गो, बहुत कुछ है, तरह तरह के चैलेंज है, बट आई थिंक दिस सर्टिफिकेट इज रियली रियली वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अवर यू नो फॉर अवर चिल्ड्रन। और ये आई थिंक ऑन दैट पॉइंट वी नीड टू end today's session, that it is a very very important thing to take the disability certificate. Vikas ji ko kuch kehna hai, Sameer ji ko bhi kuch kehna hai, so let us just wind up as soon as we finish, because it's been a very long session, and like we promised in the beginning, we will have many more such sessions, so I'm sure there are lots of points that we need to discuss. One of the suggestions is that we can keep on writing to each other on either email or Prasanna ji, what would you suggest? Do we have these on email, or should we have it on the chat group, the new questions which are going to emerge? Because I'm sure everybody's gone back with a lot of new information, and therefore there will be more questions. So we can continue to do this. With the last two comments that Vikas ji and Sameer ji will have, I think it's getting close to, what is the time? It's 12:40 almost. So I think it is time that we wind up. Let's give the last 5 minutes. So with Vikas ji and Sameer ji, and if Prasanna ji has a closing comment, otherwise we can end today's session and continue the discussion on different forums. We can have another meeting also. So with that, Vikas ji, aap puri kahiye. क्योंकि अभी प्रसन्ना जी दो इवेंट आने वाले हैं, समीर जी प्रसन्ना जी, एक रेयर डिजीज डे और एक डीएनए डे 25 अप्रैल को, तो मैं समझता हूँ रेयर डिजीज डे पे तो ठीक नहीं रहेगा, लेकिन अगर हम 25 अप्रैल डीएनए डे पे एक राउंड टेबल मीटिंग को अगर हम फोकस करें, आप विजिबल फोकस करें, चाहे वो अहमदाबाद में हो, चाहे बेंगलोर हो, चाहे वो दिल्ली हो, तो हम लोग शायद ज्यादा अच्छे से डिस्कस कर पाएंगे कि हमें आगे और कैसे बढ़ना है। तो आप अगर 25 अप्रैल को उस डेट को अगर कुछ फाइनल करें, कुछ इवेंट फाइनल करें, तो बहुत अच्छा रहेगा। आरटीडी पीएचडी के लिए वो अहमदाबाद भी हो सकती है, जयपुर हो सकती है, दिल्ली हो सकती है, बेंगलोर भी हो सकती है, तो मेरा ये सजेशन है कि उसे आपको मतलब अनाउंस करना चाहिए 25 अप्रैल डीएनए डे के दिन। वर्चुअली हो सकती है, देन एवरीबॉडी कैन यू नो पार्टिसिपेट फ्रॉम वेयरएवर दे आर। वर्चुअली बहुत अच्छी बात है, लेकिन शायद अगर हम फेस टू फेस बात करें तो कई चीजें और अच्छे से निकल कर सामने आ सकती हैं। मेरा सजेशन है सिर्फ ये। ठीक है, आपका सजेशन डेफिनेटली ध्यान में रखा जाएगा।
और समीर जी, वुड यू लाइक टू डू द क्लोजिंग रिमार्क्स? अर्चना जी वाज सेइंग दैट इफ वी कुड एड्रेस हर ग्रुप फॉर इन्फॉर्मिंग द पेरेंट्स, नो प्रॉब्लम्स, लेट अस नो व्हेन यू वांट इट टू बी डन, वी विल बी मोर देन हैप्पी टू यू नो असेस देम एंड मेक देम अंडरस्टैंड व्हाटएवर लिटिल नॉलेज एंड एक्सपीरियंस वी हैव, टू बी मोर देन हैप्पी टू शेयर दैट. One thing which I think we are still missing out, looking at the participation today we had in this webinar, we've not had more than I would say 5 or 6 group leaders to participate. And I'm not able to understand, is this something which is not important for them? Is it something which is not relevant to them? Or is it that they are too indifferent to understand what are we talking about? I'm not comprehending that, because there is a lot of effort, there is a lot of focus that we are putting in to get this thing moving, but if it's not working, if it's not something of interest, then we need to change our focus, then we need to start looking at things in a different way. Kya aap log kuch suggest kar sakenge ki that how do we make it more interesting or how do we make it more relevant for everybody? Well, we had about 17 people in the beginning, and out of the group, yeah. I think we had only about 5 or 6 groups. Last count, there were about 8 or 9, so we don't have to be that disheartened. There were more than the number of we say advocacy group members. समीर जी, ऐसा हमेशा ही होता है. हम इंटरनली भी जब कुछ करते हैं ना, तो हमारे इतने सारे में से हार्डली, जैसे कहते हैं 30% लोग ही एक्टिव रहते हैं हमेशा. हमेशा सब लोग ना टाइम जोन में सब में अलग रहते हैं. वी हैव टू अंडरस्टैंड सब केयर गिवर्स भी हैं, सबके यू नो अपने बच्चे, वी आर डीलिंग विद लॉट ऑफ चैलेंजेस, यू नो, तो थोड़ा बेनिफिट होता है. 30% अगर आ जाते हैं तो आई थिंक इट्स अ गुड थिंग. No problem. We are just beginning something, and I'm sure as we see some positive things happening, we would like. There's just one thing, Archana ji. I would request you, please post in the group to tell them that how important the disability certificate is. Because more than our saying, I think it's important that everybody else who participated in this webinar should express themselves to say that the disability certificate is very important and relevant for everybody. और एक चीज, जैसे समीर जी कह रहे थे, प्रॉबली प्लीज मेंशन इट इन द ओआईडीआई पीएजी ग्रुप दैट वी हैड अ वेरी फ्रूटफुल डिस्कशन. अगर आपकी कमेंट्स जाएगी वहां पे कि आज की डिस्कशन बहुत अच्छी थी, तो शायद अगले हाँ, सो अगले थैंक्स फॉर इनिशिएटिंग. ये हमारे दिमाग में रहती है, यू नो, बट क्या होता है ना कि इतना कुछ है करने को कि हर चीज ना प्रायोरिटी में, जैसे चलो अभी मेरा हो गया, हालांकि आई ट्राई टू शेयर विद इन माई ग्रुप के जो भी हमारा एक्सपीरियंस है, बिकॉज हम हमेशा ये चाहते हैं कि हमें प्रॉब्लम हुई चलो किसी और को ना हो, हम कोशिश करते रहते हैं, बट हर जगह हम भी नहीं पहुंच पाते हैं. बट या थैंक्स फॉर ऑल दिस, एंड वी विल डेफिनेटली शेयर दैट दिस वॉज अ फ्रूटफुल मीटिंग. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स यू फॉर टेकिंग टाइम. मुझे अच्छी तरह पता है कितना टाइम, एफर्ट, एनर्जी लगता है ये सब करने में, लोगों को बुलाने में, ये सब ऑर्गेनाइज करने में, प्रेजेंटेशंस बनाने में. हम भी ये करते रहते हैं अपने ग्रुप में, और हम भी फ्रस्ट्रेट होते हैं जब सब लोग आते नहीं, पार्टिसिपेट नहीं करते, तो लगता है कि हम फालतू में थैंकलेस काम कर रहे हैं, यू नो, इट मेक्स अस फ्रस्ट्रेटेड. बट आई थिंक एट द एंड ऑफ द डे हम भी अब मान गए हैं कि 20-30% लोग आ गए तो बहुत बड़ा अचीवमेंट है, इससे ज्यादा हमेशा लोग आ नहीं पाएंगे. ठीक है, हम इस बात को अब समझ के बैठ गए. Like I always say, and Vaishali ji agrees with me, that even if one family benefits, it is worth the effort. So let us continue. Absolutely. Bilkul. I agree. Yeah. So I thank you very much for such active participation. And Samir ji, aap bilkul mayus na hoiye. I think there was a lot of participation, and it was encouraging to see at least so many people join us. So let's hope that next time we'll have a much longer and a much more fruitful discussion. We can even go into a workshop mode later, probably, if more people are willing to engage. So yeah, we can definitely do that. I think we had
वंडरफुल सजेशन फ्रॉम और मुझे हमेशा कभी भी मेरी कुछ अगर मेरे से कुछ योगदान हो तो आई विल बी मोर देन हैप्पी टू कंट्रीब्यूट थैंक यू अर्चना जी वी लुक फॉरवर्ड टू हैविंग यू इन्वॉल्वड इन दिस मैंने मेरे बच्चे के साथ एजुकेशन में जो जो झेले हैं चीज वो तो जरूर मैं शेयर करूंगी एंड आई वुड ट्राई कि ये आने वाले लोगों को इतनी तकलीफ ना हो इतना ही मैं कर सकती हूं एटलीस्ट No, but that is a wonderful motivating story that you told us, and we really need to take it forward. So, Vikas ji, thank you for being with us and actually kind of guiding us through all the discussions, because these are the kind of things that we need to address, you know, all the queries that will come. So, thank you. आप आए और इस discussion को enrich कर लिया, इसलिए बहुत ही thank you आपको. Prasanna ji, thank you for the great platform you provide for all of us to be together. I don't think we all knew each other a few years ago, but because you have created ORDI, we can now work together. And with that, let us end today's discussion. Thank you all for being with us. And anyone who would like to add more questions, or you can either post it on the PAG group, or we can post an email to the ORDI Gmail. I think the ORDI Gmail is a general Gmail which is available to everyone. They can direct those emails specifically back to us. So thank you all for being with us. And with that, let us close today's session. Thank you once again. Thank you, Kriti Bhai. Thank you, Kriti Bhai. You've done a wonderful job answering this entire question. You for the speaker. No. You've done a wonderful job. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. All right. Bye.